लेडीज नाल मीटिंगां करन वास्ते 4 बजे उन्होंने इत्थे स्टेज ते पहुंचना है ते सारियां बीबियां नूं निम्रता सहित बेनती है कि उन्होंने विचार सुनने वास्ते ते उन्होंने जानने लई 4 बजे स्टेज ते पहुंचण दी कृपालता करन। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतह। भाई पंथप्रीत जी, भाई बखतौर वाले साढ़े पंडाल दे विच पहुंचे, धन्यवाद। किसे वीर दी चाबी गड्डी दी चाबी आ, जिहड़ा केएफसी वाला उह गोल जिहा कुंडल जी वाला केएफसी वाला बिल्डिंग आ उहदे अगे गिरी हुई लभी आ। जे किसे नूं चाबी दी लोड़ आ तां उत्थे चलदा जिहड़ा लंगर आ उहदे विचों जाके लै सकदा। इक HR09L 0091 गड्डी आ, उड़ीके च खड़ी आ, उहनूं पासे कर दिओ। पिंड भौर दी संगत वल्लों कपूरथला तो 2000 रुपये आए ने, धन्यवाद। लुधियाणे दी संगत वल्लों सेवा 10000 रुपये आई आ, धन्यवाद। भगीत सिंह लोपो वाले संतां दे बेटे आए ने, उन्होंने 31000 रुपया दिता। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਭੇਟਾ ਉਹ ਸਟੇਜ ਨੂੰ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਹੁਣ ਅਗਲੇ ਬੁਲਾਰੇ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਜਵਾ, ਵਾਈਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੁਆਬਾ ਕਿਸਾਨ ਕਮੇਟੀ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਰੋਲਦੂ ਸਿੰਘ ਮਾਨਸਾ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣ। ਕਲਗੀ ਵਾਲਿਆ, ਤੇਰੇ ਸਕੂਲ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਲੱਗਦੀ ਫੀਸ ਕੋਈ ਨਾ, ਸੋਭਾ ਸੁਣ ਕੇ ਮੈਂ ਦਾਖਲ ਆਣ ਹੋਇਆ, ਦੇਣੇ ਪੈਣਗੇ 20 ਤੇ 30 ਕੋਈ ਨਾ। ਐਸੀ ਜੱਗ ਤੇ ਕਾਇਮ ਮਿਸਾਲ ਕੀਤੀ, ਜਿਹਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਰਦਾ ਰੀਸ ਕੋਈ ਨਾ। ਝਾਤੀ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਜਮਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਧੜਾਂ ਤੇ ਸੀਸ ਕੋਈ ਨਾ। ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਕਿਸਾਨ ਸਾਥੀਓ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਉਹ ਮਾਤਾਵੋ ਭੈਣੋ, ਫਤਿਹ ਗੁਜਾਵਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵੀਰਿਓ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਦੇ ਬੱਚੇ, ਜਿਹਦਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਫੁਰਮਾਨ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਿਤਾ ਇੱਕ ਇਸਕੇ ਹਮ ਬਾਰਿਕ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਿੱਤੀ, ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ, ਜੋ ਜਨੂਨ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਭਰਿਆ ਉਹਨੂੰ ਅੱਜ ਕਾਇਮ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜਾਬਰ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਜੋ ਆਣ ਖੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਬਾਬਤ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ, ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਸੱਚਾਈ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਸਾਧੂ ਸੰਤ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਬੋਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਆਵੇਗਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬੁੱਧ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਸਾਥੀਓ, ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭੋਰਾ ਪਟਾ ਲਿਆ ਕਿ ਹਵਾ ਵਗੇਗੀ ਤੇ ਸਾਡੀ ਵੀ ਬੁੱਧ ਬਦਲ ਜਾਵੇਗੀ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਬੁੱਧ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋਣ ਵਾਲਾ। ਸੋ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ, ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਬੁੱਧ ਬਦਲ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਲਿਆ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਸ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁੱਧ ਨਹੀਂ ਬਦਲੀ, ਭੋਰਾ ਪੁੱਟਣ ਕਰਕੇ ਵਿੱਚ ਵੜੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁੱਧ ਬਦਲ ਗਈ, ਸਾਡੀ ਬੁੱਧ ਸਹੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮਾਲਕ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੰਚ ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਥੇ ਨਾ ਕੋਈ ਵਖਰੇਵਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਿੰਦੂ, ਮੁਸਲਿਮ, ਸਿੱਖ, ਈਸਾਈ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਚਾਰਾ ਨੇ ਲੰਗਰ ਲਿਆ ਕੇ ਐਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੂਸਰਾ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਬਾਣੀਏ ਦੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜੱਟ ਦੀ ਯਾਰੀ ਪੈ ਗਈ ਔਰ ਦੋਨਾਂ ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਤਹੱਈਆ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਜਿੱਦ ਪੁੱਟੇਗਾ ਉਹਦੀ ਈਨ ਮੰਨੇਗਾ ਉਹ। ਔਰ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਦੋਨੇ ਜਾਣੇ ਜੰਗਲ ਪਾਣੀ ਚਲੇ ਗਏ। ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਜੱਟ ਉੱਠਦਾ ਨਾ ਬਾਣੀਆਂ ਉੱਠਦਾ। ਦੁਪਹਿਰਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਲੜਕਾ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਪਾਪਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਰਤੀ ਦਾ ਹੋਣ ਲੱਗਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਬੇਟਾ ਮੇਰੀ ਜੱਟ ਨਾਲ ਜਿੱਦ ਪੁੱਗ ਗਈ ਆ, ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਉੱਠ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਰ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਕੋਲੋਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਰਤੀ ਪੜਾ ਲਈ ਤੇ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਈ। ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਹੋਈ, ਇਹਨੇ ਚਿਰ ਨੂੰ ਜੱਟ ਦਾ ਪੁੱਤ ਆ ਗਿਆ ਉੱਥੇ। ਕਹਿੰਦਾ, ਪਾਪਾ ਜੀ ਅੱਜ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਦੁਪਹਿਰਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ, ਵੀਰਿਆ ਬੱਚਾ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਬਾਣੀ ਨਾ ਜਦ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜਾ ਉੱਠਗਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੂੰ ਇੱਦਾਂ ਕਰੀ ਕਿ ਹਾੜੀ ਔਖੀ ਸੌਖੀ ਆਪ ਸੰਭਾਲ ਲਿਓ ਤੇ ਸੌਣੀ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਓ।
ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਬਾਣੀਆਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਉੱਠ ਬੈਠਾ। ਆਪਾਂ ਤੇ ਆ ਗਏ ਆ 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ, ਪਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਭੁਲੇਖਾ ਜਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਛੇਤੀ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਨੇਹਾ ਦੱਸਣਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਮੋਰਚੇ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦੇ ਰੋਡ ਵੀ ਤੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਾਮ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਤੂੰ ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਜੱਟ ਦੀ ਜੇਦ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਪੱਕੀ ਅੜੀ ਰਹੇਗੀ। ਦਾਸ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹੁਣ ਰੋਦੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨਸਾ ਬਿਰਧ ਆਗੂ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਬੈਠਿਆ ਨੀ, ਮੈਂ ਫੜਾ ਦੇ ਚਲੋ ਮਾਣ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਬੈਠੀ ਬੋਲਣਗੇ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਰਾਹ ਪਏ ਮੇਰੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਵੀਰ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਬੈਠਣ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ, ਚੂਲਾ ਟੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ, ਖੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੈਂ, 5 ਮਿੰਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖੜ ਸਕਦਾ। ਮਤਲਬ ਪੱਤਰਕਾਰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ, ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਕੁਛ ਜਿੱਤ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ। ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਧਰਦੇ, ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਜੇ ਕਹਿ ਦਈਏ ਹਿੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੈਰ ਧਰੇ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਜਿੱਤ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਊ ਸ਼ਾਇਦ ਆ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬਿਆਨ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਮੰਨੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਓ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਖੁੱਲੀ ਜੇਲ੍ਹ ਬਣਾਈ ਹੈ ਬਗਰਾੜੀ, ਤੇ ਭਰਾਵੋ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਠੇਡਾ ਮਾਰਿਆ, ਇਨਕਾਰ ਤਾਂ ਗਏ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ, 3 ਮੰਤਰੀ ਕਿਸਾਨ ਲੀਡਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਦੂਜੀ ਜਿੱਤ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ। ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦਾ ਸੱਦਾ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਤੇ ਪਰ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਲੜਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ 4 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਅਗਲੀ ਜਿੱਤ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ। ਗਏ ਗੱਲ ਕਰਨ ਉਹਦੇ ਮੀਟਿੰਗ ਦੀ, ਜੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਰੱਖੀ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਪ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ, ਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬਹਿਸ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਬਿਨਾਂ ਪ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਦੱਸੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਕੀ ਜਾਊਗਾ, ਤੇ ਲੜਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਊਗਾ ਵੀ ਲੀਡਰ ਚੁੱਪ ਚਵਾਤੇ ਵਾਗੇ ਕੋਈ ਸੌਦਾ ਕਰਨ ਵਾਗੇ ਬਾ ਕਹਿ ਦੇ। ਸਾਰੀ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਹੋਈ, ਸਾਰੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਇੱਥੇ ਮਤਲਬ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਬਾ ਕਹਿ ਦੇ ਬੋਲੇ, ਮਤਲਬ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, 13 ਲੀਡਰ ਸਾਡੇ ਚੁਣੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੂਹਰੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲਾ ਲਈਆਂ, ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਦੀ ਗੱਡੀ ਲਾ ਲਈ, ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਪੰਗਾ ਪੈ ਗਿਆ ਜਾ ਕੇ, ਨਾਲੇ ਮੂਹਰੇ ਪੁਲਿਸ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਗੱਡੀ ਤੋਂ ਝੰਡਾ ਲਾਹੋ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਝੰਡਾ ਤੇ ਪਰਨਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਲਹਿੰਦਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਝੰਡੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ, ਮੈਂ ਖੂੰਡਾ ਲੈ ਕੇ ਥੱਲੇ ਉਤਰਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਚਿੱਤ ਨੂੰ ਸੋਚ ਲਓ। ਫਿਰ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਆਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਫਸਰ ਸਭ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਠੀਕ ਹੈ ਲੱਗਦਾ ਹੋਊਗਾ, 70 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ, 7 ਵਜੇ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਣੀ ਸੀਗੀ ਤੇ ਰਾਤ ਦੇ 9 ਵਜਾ ਤੇ ਗੇੜੇ ਖਵਾਈ ਗਏ, ਇੱਧਰ ਲੈ ਜਾਣਾ ਇੱਧਰ ਲੈ ਜਾਣਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਖੜੇ ਹੁਣ 70 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ, ਕਿਵੇਂ ਖੜ ਸਕਦੇ ਆਗੇ।
मैं सिर्फ अपने ड्राइवर नूं कहा गड्डी वापस कर, कोई नहीं जावांगे, साडे दूजे लीडर गए ने, जे रुतू सिंह ना जाऊगा कोई बहुता फर्क नहीं पैंदा। ठीक है, साडे साथियों ने कहा किसानां नूं लड़न वाले लोगों नूं बहम हो जाता है, खाली इन्हां दे विच फुट पैगी, बिल्कुल इस गल दे नाल फुट नहीं पऊगी, ना ना पैणी है ना पऊगी। पर जदों मैं गड्डी वापस मोड़ती फिर इत्थों दा पुलिस अफसर कमिश्नर मिन्नता करे, बापू जी मैथों गलती हो गई। मैं कहा गलती तू करे, भुगतीए असी। मेरा कहना, मैं एक गल कह के तनेर मेरे नवे खड़ा भी मेरा समा मेरा नवे लग गया। मैं गया क्यों? मैं किसी दे कहे नहीं गया, मैं साडे लीडर दे कहे नहीं गया, मैं सारे नूं जवाब देदा। पर वो थानेदार मुंडा नौजवान कहिंदा बापू जे नहीं जांदा मेरी वर्दी लैगी। मैं कहा भी तेरी वर्दी नहीं लैण देणी, कोई गल नहीं गा, मैं फेर गया गा। जच के गल रखी आ साडे किसान आगुआ ने लीडर ने जज के मेरा, मैं एक कोई बेनती करदा, जेड़ा दोलन हिंसक कार्रवाई च आ जाए, ये तो नौजवानों सानू बेनती करदा, खास करके ये वॉलंटियर करो। कोई बंदा शरारत करता है ओनू जरक देने, जिवें सरसा वाले ने कहा कुटना नहीं, ओदी ओनू पुलिस दे हवाले करो। तुसी नौजवानों ने घोल जितना, ठीक है बजुर्ग मुरे लगे हुए हैं पर सारा सोडे सिर ते है। इत्थे कोई कहूगा बैनर तोड़ के पार्लीमेंट घेर लो, कोई कहूगा पांच सत्त बंदे मर जाण दिओ कुछ नहीं हुंदा, बिल्कुल नहीं। एक कोई गल कह के गल समाप्त करनी है, गांधी ते भगत से बराबर दे लीडर दी गए। गांधी आपदा दोलन शांतमई रख गया, आपदी जमात नूं राज दवा गया, भगत से भी शांत रखना चाहुंदा सीगा, ਉਹ ਕੋਲ ਹਿੰਸਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਫਾਂਸੀ ਚੜ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਨਾਰੇ ਲਾ ਕੇ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਨਾਰਾ ਆਪਦੀ ਗੱਲ ਸਮਾਪਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕੀ ਨਾਰਾ? ਇਨਕਲਾਬ ਜਿੰਦਾਬਾਦ, ਇਨਕਲਾਬ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਲੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। असी आगुआ ने मीटिंग करनी है, इस तो बाद जिहड़ी स्टेज की कार्रवाई आ वह बलजीत सिंह जी रायकोट चलाउणगे। मैं उन्होंने बेनती करदा स्टेज पर आ जाण, बलजीत सिंह रायकोट साडा बुलारा बोग सिंह मानसा, दो मिनटां लई तुहाडे नाल विचार सांझे करनगे, उदू अगे बलजीत सिंह सामणे। मोदी सरकार दे पास किए खेती काले कानून के खिलाफ संघर्ष के राह पे हुए, दिल्ली दिया सड़कों बैठे मेरे किसान वीरों, किसान भैनों, किसान बच्चियो, किसान बच्चियो, सारे फतेह अर्ज करते हैं। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। मैं तो एको गल तुहाडे नाल सांझी करनी है कि सानू ते इत्थों दीआं सरकारां नूं इतिहास तो जाणू होण दी लोड़ है कि जदों भारत गुलाम सी उस गुलामी दीआं जंजीरां नूं तोड़न वास्ते, आजादी ते सवराज प्राप्त करन वास्ते 1857 दे विच ओह लड़ाई शुरू हुई। ओह लड़ाई दे विच भी जिवें अज विदेशां दे विच बैठे साडे पंजाबी लोग, साडे भारती लोग, साडे किसान लोग इस अंदोलन नूं समर्थन दे रहे ने, उदों भी उस अंदोलन नूं समर्थन मिलिया सी। दोस्तो उस समय जित साडी प्राप्त उदों होई जदों असीं इह नारा बुलंद कर लिया कि असीं ना हिंदुआं ना सिखां ना मुसलमानां ना कुछ होर, असीं इक भारती हाँ, भारत देश दे वासी हाँ, भारत नूं अंग्रेजां तों आजाद कराउणा है। तां 90 सालां दे अरसे दे बाद असीं ओह आजादी प्राप्त कीती। अज जिस अंदोलन नूं असीं लड़ रहे हाँ, इह साडी दूजी आजादी दी लड़ाई है, जिहड़ी भगत सिंह सानूं दस के गया सी कि इह देश वासियो मैं तुहानूं असीं तुहानूं आ लड़न वाले लोकां ने राजनीतिक आजादी दवा दिती है, पर आर्थिक आजादी लई तुहानूं इक जंग होर लड़नी पैणी है। इस आर्थिक आजादी दी जंग दी लड़ाई दा नींह पत्थर 1972 विच रख्या गया सी जदों इंदिरा गांधी दी सरकार सी।
यह आजादी की लड़ाई बख बख पड़ावां विचों लंघदी हुई अज अधी सदी की उम्र भोग रही है। अज अधी सदी के बाद यह लड़ाई पूरे जोरों से है। अज विदेशों के लोग उस राजनीतिक आजादी की तरह साडे नाल खड़े ने। कल दी खबरां पढ़ियां होणगियां तुहानूं इत्थे साडे साथियों ने दस्या भी होना है कि किवें साडे वांगू वड्डी ठंड दे विच भी उत्थे जिहड़े लोक ने विदेशों के वह अंदोलन से राह पए ने। लखां की गिणती विच लोक आए ने, हजारां की गिणती विच कारां ते आए ने, साडे जिहड़े झंडे उत्थे आ नीवें कीते गए ने। सो दोस्तो सारा देश इस तुहाडी आजादी की लड़ाई दे विच शामिल है। अज असी यह आजादी जिहड़ी है आर्थिक आजादी की लड़ाई लड़ रहे हैं। और दूजे पासे साडे सारे लोग यह गल समझ गए ने भारत दे कि जिहड़े असी किसान हाँ, किसान तो बिना कोई चीज नहीं बन अपना बच सकती। जे अनाज है तो समाज है, जे समाज है तो देश है। सो इस करके साडे देश नूं रखण वास्ते आजादी नूं रखना, आजादी लैनी, आर्थिक आजादी लैनी साडे लई बहुत जरूरी है। सो मेरे वीरो समां आजाद नहीं दिंदा, समें दे लिहाज नाल अज हुणे भी असीं मीटिंग दे विच जाणा। मैं पहला भी तुहानूं बेनती की सी, इतों साडे स्टेज वाले साथियों नूं भी बेनती करदे आ कि असीं साढ़े दस बजे से चले आ, उधर दूसरे बार्डर के उत्ते साडी ड्यूटी है, इत्थे ढाई जां तीन घंटिआं च तुहाडे कोले पहुंचदे आ और मीटिंग ने समाप्त होना है। फिर ढाई तीन घंटिआं बाद असीं उत्थे जाणा है, जाणी बहुता समा। जे मैं कह देवां कि अद्धा दिन साडा जिहड़ा हैगा रस्ते दे विच बतीत हो जांदा है, पर फिर भी आपां आजादी की लड़ाई लड़न लगे हाँ। कोई गल नहीं, दुख तकलीफां आउंदियां ने, कुर्बानियां चलणियां पैंदियां ने। याद करो इतिहास नूं, ਉਹ ਸਰਹੰਦ ਦਾ ਠੰਡਾ ਬੁਰਜ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਨਾਲ ਦੋ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਸਾਡੇ ਸਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੇ ਕਿੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਤਨ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਖਾਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਪਦਾਰਥ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਭੁੱਖਿਆ ਪਾਣਿਆ ਆਪਣੇ ਸਿਦਕ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੋਦੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਿਦਕ ਨੂੰ ਪਰਖ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਅਡੋਲ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਜਿੱਤਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਦੱਸਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਦਾਰੋ ਮਦਾਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੈ, ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤਣਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਹ ਬੜੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਕ ਨੀਂਹ ਵਾਲੀ ਇੱਟ ਤੇ ਖੜੀਆਂ ਨੇ, ਨਿਊ ਵਾਲੀ ਇੱਟ ਤੇ ਖੜੀਆਂ ਨੇ। ਨਿਊ ਵਾਲੀ ਇੱਟ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੀਦੀ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਨਿਊ ਵਾਲੀ ਇੱਟ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਤਾਂ ਇਮਾਰਤ ਖੜੀ ਹੈ, ਜੇ ਨਿਊ ਵਾਲੀ ਇੱਟ ਬਹਿ ਜੇ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜੇ ਡਿੱਗ ਪਏ ਤਾਂ ਬਿਲਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀਰੇ ਵੀਰੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸੰਚਾਲਕ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸਾਡੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਭਾਰ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈ, ਪਰ ਅਸਲ ਜਿਹੜੀ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਅਸਲ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਤ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਖੜੀ ਹੈ, ਨਿਊ ਵਾਲੀ ਇੱਟ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਖੜੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਨਿਊ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਰਹਿ ਕੇ ਸਬਰ ਤੇ ਸਿਦਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜੋਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਵੋਗੇ ਔਰ ਉਹ ਜਿੱਤ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋਹੇਗੀ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਅੰਦੋਲਨ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਸਥਾਪਿਤ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਆਪਣਾ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਣਾ ਰੂਲ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਣਾ ਅਸੂਲ ਹੈ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ, ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਰਹਿਣ ਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ। ਸਰਕਾਰ ਬੜੇ ਹੀਲੇ ਵਸੀਲੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਫਿਰਕਾ ਪ੍ਰਸਤੀ ਦਾ ਰੰਗ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਇਹਨੂੰ ਧਰਮ ਦਾ ਰੰਗ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਇਹਨੂੰ ਹਿੰਸਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਸੋਡੇ 'ਤੇ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣ ਦੇਣੀਆਂ ਔਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਪਾਂ ਅਵਸ਼ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮੇਂ ਦੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਆਗਿਆ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਣਾ, ਗੱਜ ਕੇ ਵਧਾਓ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਜੋ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਕਿਸਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਜੋ ਸਟੇਜ ਦੀ ਸੰਚਾਲਕ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸੌਂਪੀ ਗਈ ਆ। ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬੁਲਾਰੇ ਸਮੇਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਆਪਦੀ ਗੱਲ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਹਿਣਗੇ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਰਸ਼ਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੁਆਬਾ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ 5 ਮਿੰਟ ਆ, ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 2 ਕੁ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਪਾਣੀਪਤ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਜੋ ਸਟੇਜ ਲਈ 5000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਸਟੇਜ ਵੱਲੋਂ
संयुक्त किसान मोर्चे वालों उन्होंने तय दिलों धन्यवाद किया जाता है। ग्राम पंचायत पिंड रसूलपुर लुधियाना वो 3100 रुपए स्टेज नू दे के गए ने, उन्हों का भी कोटन कोट धन्यवाद। इस तो इलावा एक PV9AH9868 स्कॉर्पियो गड्डी आ जो कैनरा बैंक के सामने खड़ी आ, कृपा करके उन्हें साइड किया जाए। उस तो इलावा किसी वीर की गड्डी KFC दे अगे वह गिर गई आ, चाबी वो जे किसी दस के उन्हों तो को लंगर चलता उतों ले लैन। इन्हों बेनती तो बाद मैं बेनती करूंगा हर शविंदर सिंह जी प्रधान दुआबा किसान संघर्ष कमेटी, वो अपनी गल थोड़े नाल सांझी करनगे। प्रधान जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। बहुत बहुत धन्यवाद जिहड़ा कि संगत दे दर्शन करन दा मौका जुड़िया, संगत दी चरणा दी धूड़ नकमस्तक होण मिली आ। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। किसान भरावो इथों आपां नूं पता लगदा कि अपनी जित पक्की आ। जिहड़ा कि मोदी कदे मनदा नहीं सी, एक भी गलती कहिंदा सी कानून दे विच नहीं गी, अज कहिंदा बेशक सारियां गलतियां कढ़ा लो पर एक कानून जिहड़ा आ उह रहिण दिओ। जिथे कि तुसीं सुणिया ही आ साडे किसान आगूआं तों कि आपां इक्को ही फैसला आ कि तिन्ने कानून रद्द होणगे ते असीं इत्थों उठणा नहीं तां नहीं। इस करके भरावो शांति बना के रखो, सरकार दिनों दिन घबराई हुई आ। ऐदां मैनूं तां लगदा इन्नी बखला गई आ, कदे कहिंदे इह पाकिस्तानी आ, इह पाकिस्तान दा हाथ आ, कदे कहिंदे चाइना दा हाथ आ। ओह मैं कहा अज दा भरावो हाथी आ, जदों कदे बहाई आ गई तां फिर देखी मोदी तेरा हाल की होणा आ। उहनूं तां जल्दी तों जल्दी मर लैणा चाहीदा, एवें ही हुण बखला गया आ, बहुत ज्यादा घबरा गया आ। मैनूं लगदा उहनूं किसानां दे झंडे रात नूं सुत्ते पए नूं वी दिंदे आ। ਇਦਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਮੇਰਿਆਂ ਨੇ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਆ। ਉਹਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੁੱਤੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸੁਪਨੇ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਗਏ, ਮੋਹਰੇ 26 ਜਨਵਰੀ ਆ, ਇਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ ਝੰਡਾ ਚੜੂਗਾ। ਇਹ ਜਿੱਤ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਭਰਾਵੋ, ਜਿਗਰਾ ਰੱਖੋ, ਕਿਸੇ ਗੱਲੋਂ ਘਬਰਾਇਓ ਨਾ। ਬਹੁਤੀ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ 'ਚ ਵੀ ਆਉਣਾ। ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਯਾਰ ਇੰਨੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਬੈਠਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖਰਿਆ ਅੱਜ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਨਹੀਂ ਡਿਆ। ਉਹ ਫੈਸਲੇ ਦੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਆਈ ਜਾਂਦਾ ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਲੱਗੇ। ਆਪਾਂ ਬਸ ਏਕਤਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਓ, ਕਿਸੇ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ 'ਚ ਨਾ ਆਇਓ। ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਉਹਦੇ ਬਿਆਨ ਬਦਲਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਸਾਬਕਾ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਤੇ ਸਾਲੋਂ ਮੌਜੂਦਾ ਵੀ, ਬਈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੱਕ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਨੂੰਨ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵੋ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਏਦਾਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਜਾ ਗਏ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਪਏ ਆ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਆ ਉਹ ਵੀ ਚੱਲ ਪਏ ਆ। ਹੁਣ ਰਹਿੰਦੀ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀਗੀ, ਹੁਣ ਸੈਂਟਰ ਵੀ ਗਲਤੀਆਂ ਮੰਨਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਆ। ਆਪਣੇ ਜਿੱਤ ਆ, ਏਕਤਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਓ। ਇੰਨੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਭਰਾਵੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਮਾਂ ਬਹੁਤ ਕੀਮਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਮੁੱਖ ਬੁਲਾਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਬੈਠੇ ਆ ਸੂਝਵਾਨ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਿਮਾਣਾ ਜਿਹਾ ਸੰਗਤ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਰਾਮਾਨੰਦ ਜੀ ਮਾਥੁਰ ਕਰਨਾਲ ਤੋਂ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ, ਉਹ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣਗੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਓਕੇ PV ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕੰਪਨੀ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਫ੍ਰੀ ਲਾਈਵ ਫੀਡ ਮਿਲੇਗੀ, ਫ੍ਰੀ ਸੇਵਾ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਰਾਮਾਨੰਦ ਜੀ। ਸਮਸਤ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਕੀ ਸਰਦਾਰੀ, ਮੇਰੀ ਮਾਤਾਓ, ਬਹਿਨੋ ਔਰ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚੋ, ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਆਪਕੇ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਕੇ ਲੀਏ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦੇਤਾ ਹੂੰ। ਜੋ ਆਪ 3 ਮਹੀਨੇ 4 ਮਹੀਨੇ ਸੇ ਇਤਨਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਿਸਾਨ ਕੇ ਲੀਏ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਯੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਹਿਲੇ ਸਰ ਛੋਟੂ ਰਾਮ ਨੇ ਵੀ ਕੀਆ ਥਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਕਰਾੜਾ ਗਾਓ ਦਿੱਲੀ ਸੇ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਤਾ ਹੂੰ। ਮੈਂ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਕਾ ਸਦੱਸਯ ਹੂੰ ਔਰ ਹਮਾਰੀ ਦਿੱਲੀ ਕੀ ਹਮਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਕੇ ਪਦਾਧਿਕਾਰੀ ਜੋ ਮਹਾਮੰਤਰੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਕੇ ਭਾਈ ਯੁਧਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿੱਲੀ ਕੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਕੋ ਸਮਰਥਨ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਆਪਕੇ ਲੀਏ
हर दिन रात हम तत्पर खड़े रहेंगे। जो आप आदेश देंगे हम युद्धवीर जी के कहने के अनुसार आपके लिए 24 घंटे तैयार रहेंगे। हर सेवा के लिए आप संघर्ष करोगे, हमारा हम आपके साथ खून बहाने के लिए तैयार है। दिल्ली की तरफ से भाई युद्धवीर का हुक्म है, जहां भी किसान, पंजाब का किसान, भारत का कोई भी किसान कोई भी काम करता है, दिल्ली की तरफ से हम तन मन धन से उनका समर्थन करते हैं। मेरा नारा है किसान यूनियन, सिख जाट एकता जिंदाबाद, जय हो, जय भारत, जय हिंदुस्तान, जय किसान, जय जाट, जय हो। बले सोनिया, बहुत बहुत धन्यवाद। जगतार सिंह आड़तिया जंडियाला मंजकी जलंधर से जंडियाला मंजकी की संगत वालों 31,200 रुपए की स्टेज वास्ते सेवा ही है, उन्हों का बहुत बहुत कोटन कोट धनवाद। इन्हों तो इलावा बिल्लू किशनगढ़ खन्ना 1,000 रुपए की उन्होंने स्टेज वास्ते सेवा की है, उन्हों का भी कोटन कोट धनवाद। गुरप्रीत सिंह किशनगढ़ तो 500 रुपए उन्होंने सेवा की है, बहुत धनवाद। नंगल खुंगा संगत वालों हुशियारपुर तो 10,000 रुपए की सेवा आई है, उन्हों का भी स्टेज वालों बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर कमलजीत कौर पिंड बस्सी पठाना फतेहगढ़ साहब तो 11,000 रुपए सेवा आई है, उन्हों का भी स्टेज वालों कोटन कोट धन्यवाद किया जाता। चरणजीत सिंह कालिया पिंड रतिया मोगा तो 5,000 रुपए इन्होंने स्टेज वास्ते दिते आ, इन्हों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। एक बेनती आ HR2AF6300 कार आ साइड ते करन दी बेनती कीती जांदी आ, उत्थे टेंट दे कोल खड़ियां ने, कृपा करके ध्यान देण। हुण मैं बेनती करूंगा बिमला जी आए ने, वह काफी देर तो बैठे ने, वह आपदी गल करनगे। बिमला जी भाइयों बहनों, ए अंधा राज में आप मशाल जला दिया, ए मशाल ए देश को अभी रास्ता दिखा रहे। मैं हैदराबाद से आया, तेलंगाना आंध्र सब लोग आपके साथ है। 8 तारीख को ये जो बंद हुआ, हम सब लोग वो बंद में शामिल हुआ, वहां से यहां पहुंचा आपको देखने के लिए, ये लड़ाई को देखने के लिए। आप 3 महीने से पंजाब में संघर्ष किया, हरियाणा में संघर्ष किया, आप 15-20 दिन से ये दिल्ली को रास्ता को रोक दिया। गांव एक सत्ता कहां है दिल्ली में, ए दिल्ली में आप आपका बिछाना आके आप लड़ाई शुरू किया। आपका लड़ाई ए देश को एक रास्ता दिखाया, ऐसा भी कर सकते किसान लोग। ए एंटी पीपल पॉलिसी के वजह खुदकुशी कर लिया, एक खुदकुशी का बात नहीं है। आप हम लोग लड़ाई करना, लड़ाई करके देश का किसान मजदूरों को सबको एक रास्ता दिखाना, बल्कि आप एक रास्ता दिखाया, हिम्मत दिया, ऐसा भी लड़ सकते बोल के। अवतार सिंह पाश ने एक कहावत एक कहा, सबसे खतरनाक क्या है बोले तो अपना सपनों को सपना मर जाना। आप हिम्मत दिया, आपका सपना कभी भी नहीं टूटा। आप ये सपना, ये किसान मजदूर का सरकार आएगा, अपना राज आएगा बोल के ये ख्वाब आप पूरा देश को दिखाया, तो हम लोग आपके साथ है। किसी ने पूछा कैसा लड़ाई करेगा आप, आपने बताया भगत सिंह ने रास्ता दिखाया हमको बोल के। ये भगत सिंह का झंडा आपके हाथ में है, आपके हाथ में है। आप ये पूरा देश को रास्ता दिखाया, ऐसे लड़ाना,
कैसे लड़ना, कैसे कैसे ये काला कानून को, ये एंटी पीपल एंटी किसानों का कानून को वापस लेने तक आप वापस नहीं जाएगा बोल के। आप इतना बड़ा खाब हमको दिखाया, अपना राज आएगा, किसान मजदूर का राज आएगा, औरत का राज आएगा, दलित का राज आएगा, आदिवासी का राज आएगा, ये पूंजीपति का, अंबानी का, अदानी का राज नहीं है, ये मोदी का राज नहीं है, ये खेत मजदूर का राज है। लाएंगे हम बोल के आपने दिखाया। आपको हम सपोर्ट करने के लिए हैदराबाद से आया, तेलंगाना से आया। हम सब लोग ये शांतिपूर्वक आंदोलन कैसे करना, आपने रास्ता दिखाया। कभी भी हिम्मत नहीं हारना बल्कि आप ये देश को बताया। एनआरसी का एक बड़ा आंदोलन ये देश में शुरू हुआ। सरकार दमन नीति से ये आंदोलन को दबा दिया। ये किसान का आंदोलन वो भी देख चुका। हम सब मिलके लड़ाई करे तो अपना हासिल करेगा अपना डिमांड्स को। हम आपके साथ है, देश का मजदूर साथ है। हम एक देखा ये कोरोना का समय पे टाउन से नगर से मजदूर किसान वहां कुछ खाने को नहीं है, काम भी नहीं है। वो लोग बहुत लोग माइग्रेट होके ये टाउन्स को आया। वो कोरोना का समय पे लाखों लोग फिर वापस चले गए। हम सब देखा कैसे हुआ। अभी किसान मजदूर का एकता ये देश में आने का जरूरत है। किसान मजदूर का एकता के लिए हम सब लोग संघर्ष करेगा। हम आपके साथ है। आवाज दो, जोर से बोलना, आवाज दो। किसान मजदूर संघर्ष एकता, किसान मजदूर एकता, लड़ेंगे जीतेंगे, लड़ेंगे लड़ेंगे लड़ेंगे। लाल सलाम, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद। धन्यवाद। हुण एक छोटी बेटी रवनीत कौर खालसा हांस कलां तो आ, वो एक मिनट लई रूबरू होणगे तुहाडे। इतों बाद सुचारिता पुरगानी महिला संगठन तो ने, वो तैयार रहन। उस तो बाद प्रिंसीपल कुलदीप कौर धालीवाल माता गंगा खालसा कॉलेज तो आए ने, वो भी तैयार रहन। बेटी रवनीत कौर खालसा हांस कलां तो। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। मैनू एक मोदी जी तो बेनती है, जेडी उन्होंने काले कानून बनाया उन्होंने रद्द किया जाए। ते जेडी इत्थे मेरे भाई भैण माँ प्यो बैठे आ, वो छेती छेती आपदे घरां नू जाण। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। सत श्री अकाल। सुचारता जी, मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आज इस संघर्ष में जो हम लाखों की तादाद में इकट्ठे हुए हैं और 15 दिन से इकट्ठे सरकार को चुनौती देते हुए बैठे हैं, आज अपने इस संघर्ष की चर्चा ना सिर्फ इस देश के कोने कोने में पर दुनिया के कोने कोने में है। और यह आपने, हम सब ने मिलकर के, इस देश के किसानों ने मिलकर के, इस देश के मजदूरों ने मिलकर के और इस देश के तमाम मेहनत कशों ने
जैसे कि 8 तारीख को दिखला दिया देश के कोने कोने में और दुनिया के कोने कोने में हमारे हिंदुस्तानी भाई बहन कि हम सब एक हैं और हम सरकार को यह संदेश देना चाहते हैं कि यह जो सरकार की मनमानी जिस तरह से ये कानून जन विरोधी कानून पास करने किए हुए हैं यह हमें मंजूर नहीं है, हम इसको स्वीकार नहीं करते। साथियों, आज किसान इस देश का यह सवाल पूछ रहा है, किसान हुकूमत से यह सवाल पूछ रहा है कि अगर हमें अपनी पैदावार के लिए सही कीमत नहीं मिलेगी तो हम इस देश की जनता का पेट कैसे पूरा करेंगे। किसान किसानी कैसे करेगा अगर उसको अपनी पैदावार के लिए कम से कम वो कीमत ना मिले जो अपनी देखभाल कर सके और आगे फिर किसानी अगी फिर खेती कर सके। और यह किसान को अपनी फसल के लिए सही कीमत दिलाना किसकी जिम्मेदारी है? साथियों, हुकूमत की जिम्मेदारी है। और अगर हुकूमत ये जिम्मेदारी नहीं पूरा करती है, अगर हुकूमत 99% को एक तरफ रख के 1% बड़े बड़े कारपोरेट घरानों टाटा अंबानी की मैनेजरी करने के लिए बैठी है तो आज साथियों इस सरकार को सत्ता पर बैठने का कोई हक नहीं है। हम कहते हैं इस हुकूमत को इस देश की हुकूमत कहलाने का कोई हक नहीं है। अगर वो 99% की बलि चढ़ाकर 1% टाटा अंबानी की रखवाली करने के लिए बैठी है। बहनों भाइयों, हमारा जो आज ये संघर्ष है, जो आंदोलन है, वो इसलिए भी दुनिया में सुर्खियों पर है क्योंकि एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है इस देश में और दुनिया में कि कैसी जमहूरियत है ये, कैसी जमहूरियत है ये जो कहती है कि आप चुन के सरकार बिठाते हो और वो सरकार खुलेआम 99% मेहनत कशों लोगों 99% आबादी को एक तरफ करके 1% बड़े बड़े टाटा अंबानी कारपोरेट घरानों की रखवाली करने के लिए बैठी है। कैसी जमहूरियत है यह? जमहूरियत हमें मंजूर नहीं है। हमें चाहिए वो जमहूरियत जिसमें इस देश का मेहनत करने वाला हर पुरुष हर औरत इस देश का मजदूर और किसान फैसला करेगा कि जो दौलत हम पैदा करते हैं इसमें किसका हक होगा और सबसे पहले इस देश के मेहनतकश का हक होगा। बहनों और भाइयों, आज तमाम साथियों ने मुझसे पहले सरफरोशी की तमन्ना का जिक्र किया है। यही तमन्ना लेकर आज सालों से और सदियों से और पीढ़ी दर पीढ़ी से हम आंदोलन पे उतरते आए हैं। हम हर कुर्बानी का वादा लेकर के जो है इस सरकार को इस हुकूमत को चुनौती देने के लिए निकले हैं और हर आंदोलन में हर संघर्ष में यही हमारी ख्वाहिश रही है कि वो दिन कब आएगा, वो दिन कितना दूर जब तख्त गिराए जाएंगे और ताज उछाले जाएंगे। साथियों, आज जब देश का 99%, आज जब देश का मजदूर किसान, आज जब देश को चलाने वाला पैदा करने वाला एकजुट होकर सरकार को अपने घुटनों पर लाने के लिए तैयार है तो वो दिन दूर नहीं है जब तख्त गिराए जाएंगे ये कारपोरेट घरानों की सेवा करने वालों की और ताज उछाले जाएंगे ये बड़े बड़े कारपोरेट घरानों की रखवाले करने वालों की और मजदूर किसान का राज होगा, मजदूर किसान पर ताज होगा, मजदूर किसान इस देश की बागडोर संभालेंगे। इंकलाब जिंदाबाद, मजदूर एकता जिंदाबाद, मजदूर किसान एकता जिंदाबाद, मजदूर किसान का राज होगा इस देश में।
राज होगा मजदूर किसान का। इनकलाब जिंदाबाद। धन्यवाद धन्यवाद। दोस्त अनाउंसमेंट आ एक पीबी 11 43 43 इनोवा कार बहुत ज्यादा अड़के च खड़ी आ, कृपा करके नू साइड ते करो। एक एच आर 40 78 और एच आर 00 13 पी यू क्यू 4 नंबर, ये गड्डिया बहुत अड़के च खड़िया ने, कृपा करके इन्हों साइड ते कर दिओ। हुण तुहाडे रूबरू होणगे प्रिंसीपल कुलदीप कौर धालीवाल ते इन्हों तो बाद भाई बलदेव सिंह जी बडाला, वह भी साडे दरम्यान पहुंचे हुए ने, इस तो बाद वह तुहाडे नाल विचार करनगे। इन्हों तो अलावा काफ़ी कलाकार वीर भी आज आए हुए ने, वह भी कुछ समा लैणगे। तो हुण मैं बेनती करूँगा प्रिंसीपल कुलदीप कौर धालीवाल जी, माता गंगा खालसा कॉलेज। संयुक्त किसान मोर्चा पंडाल ते सुशोभित किसान वीर, पंडाल विच सुशोभित किसान वीर बच्चे, किसान भैणा, किसान बेटियां ते किसान मोर्चे नाल संबंधित कलाकार वीर ते ए मीडिया जो थोड़ी आवाज नू देश देश तक पहुंचाउंदा है, आओ गुरु दी बख्शी हुई फतेह दी सांझ माइए और गज के बुलाइए वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। कहिंदे सबर दा फल बड़ा मिठा हुंदा है, ए 2 मिनट लैण लई मैनूं 2.5 घंटे इंतजार करना पिया ते वीरो आपां ते मोदी ढा लिया, आपां तां बहुत दिन हो गए इस पंडाल दे विच सजिया होया नूं, ओ एक मुट्ठी भर लोक साडे अगे टिक नहीं सकदे ते ना ओ टिकणगे। ए प्रैशर ग्रुप है, पोलिटिकल साइंस दी टर्म है जिन्हों प्रैशर ग्रुप कहा जाता है, ये अपने अनुसार नीतियां बनाउंदा है। हुणे हुणे स्टेज तो कोई कह के गया सी सरकार कोई भी आ जाए, गोरे चले गए ते काले आ गए, पर नीतियां है जिहड़ियां वो सेम रहिंदियां ने। ते हुण असीं दहिया दाह के आए हाँ कि असीं चाहे काले रहन चाहे गोरे रहन, नीतियां अपने आप बनावांगे ते किसान अपनियां फसलां दे भाव अपने आप तय करनगे। मैं आज एक टीचर होने के नाते अपने किसान बच्चों के लिए स्टेज पर आई हाँ, अपने किसान पुत्रां के लिए स्टेज पर आई हाँ, भी पुत्रो थोड़े नाल होश है बजुर्गों का, ते होश ने थोड़े जोश नाल इस मोर्चे को जितना है, वेखियो पुत्रो किते मंजिल तो भटक ना जायो, ध्यान रखियो घर दे विच मावां ने मेरे वर्गियां मावां ने घरां विच मोर्चे संभाले हुए है, ते थोड़ियां अक्खां उन्हां दियां थोनूं अड़ीकदियां ने कि साडे पुत्तर मोर्चा फतेह करके घर आउणगे, ते परमात्मा थोड़ियां जवानियां नूं होर बल बख्शे ताकत बख्शे ते तुसीं फतेह नसीब करके घर आवो। तुसी गुरु नानक दी वंश दे जाए हो, तुसी गुरु गोबिंद सिंह दे जाए हो, हार ते मन्नन वाले नहीं, पर अपने अपने उपर अत्याचार टालियो, किसे ते अत्याचार टाउन ना जायो। इस मोर्चे नूं तोड़न लई बड़ियां ताकतां काम करनगियां, पर बच्चो मेरी एक मां दी एक टीचर दी फरियाद है हथ बन के अपने संजम नूं अपने हौसले नूं खोना नहीं, हमेशा बराकार रखना, वसदे रहो जिउंदे रहो, इदां ही मोर्चे ते डटे रहो और परमात्मा तुहानूं कामयाबी बख्शे। जय हिंद। बहुत बहुत धन्यवाद प्रिंसीपल, इन्होंने बड़े ही वधिया तरीके नाल जनरेशन नूं एक सेध दे के गए ने, बहुत बहुत धन्यवाद। हुण मैं बेनती करूँगा बलदेव सिंह जी बडाला, इन्हां तों बाद भाई गुर इकबाल सिंह जी अमृतसर तों, वह भी तैयार रहन, इन्हां तों बाद जगजीत सिंह जी हैड ग्रंथी पंचकुला। सो समय की कृपा करके थोड़ी नजाकत नूं समझा जाए, धन्यवाद। जले छमा परवाने नू चा चढ़दा, जले छमा ते परवाने नू चा चढ़दा,
डर के लुकदा नहीं सड़के मर जाता। मोदी सरकार सुन, असी ओ नहीं जो हार जावांगे, असी ओ हाँ आर जावांगे जां पार जावांगे। असी सिख सद्भावना दल वालों गुरद्वारा अकाल बुंगा साहब वालों सब तो पहला फतेह अर्ज करदा है, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। भावें असी किसान वीरां दे हितां लई ते मोदी सरकार दे काले कानून दे खिलाफ ते श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जीआं दे 328 सरूप किथे वेचे गए उन्हां नूं लै के असी पंथक होका दे रहे। अज सानूं वी 38 दिन हो गए बैठे हन अमृतसर साहब, उत्थों निकल के तुहाडे च आए हां। मोदी सरकार कन्न सुण खोल के सुन लवे, जो कन्ना तो बोली जबान तो गूंगी ते अखां तो अन्नी हो के बैठी। असी किसानां दे नाल नहीं, असी किसान हाँ, असी हाँ किसान, किसानी है साडी जिंद जान। ते मोदी सरकार सुन, किसान है ते जहान है, जे किसान नहीं ते जहान भी नहीं। मोदी सरकार सुन, आबाद किसान आबाद जहान, बर्बाद किसान ते बर्बाद जहान। जिन्हों अन्नदाता आख्या जाता है, जेदे सिर ते राजनीति तू कर रहा है, जेदे सिर ते समाज चल रहा है और जेदे सिर ते आर्थिकता चल रही है, जिन्हों तुसी करत कहने हो, यह सारा कुछ किसानी दे आले दुआले घूमता है। अज तू उन्हों बर्बाद करन ते तुलिया है, तू खुद बर्बाद हो जाएगा। इसलिए अपने काले कानून नू वापस लैण दी गल कर, आवाज दिने हैं, तुहाडा समर्थन करदे हैं और उस काले कानून का विरोध करदे हैं। ते नाल ए भी दसना चाहुंदे हैं कि तेरी सरकार उस किसान नू अतवादी ते वखवादी दस रही है, जेड़ा गुरु नानक दे मार्ग का पांधी है। सो क्यों मंदा आखिए जित जमे राजान, काल खाए किछ हथों दे मुरदार ना खाए। मानस की जात सब है एक है पहचान, वो नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे। आ किन्ने दिन हो गए ने संघर्ष चलदियां नूं, किसे ने साडे किसान वीर ने किसे दी धी दे सिर तों लीड़ा नहीं खिचिया, किसे दा घर नहीं साड़िया, किसे दी दुकान नहीं तोड़ी, किसे दी गड्डी नूं अग नहीं लाई, माड़ी किसे किस्म दी कोई खबर नहीं सुनी। और तेरे जेड़े डांगा फेरन वाली फौज तू लाई होई है पुलिस CRP, उल्टा एक किसान वीर उन्हां नू लंगर छकाउंदे दिसे ने, दवाइयां दिंदे दिसे ने, भैण भरावां वांगू सलूक करदे दिसे ने। जे मोदी तेरे सिर फिरे इन्हां लोकां नू अज अतवादी ते वखवादी दसदे ने, ते मैं एजे सिख अरदास करदा हे गुरु नानक, हे अकाल पुरख वाहिगुरु, इतरां दे अतवादी पूरी दुनिया च घर घर पैदा कर दे, ताकि अतवाद इहो जी सरकार दा मूंह मोड़ के रख दे। जे मोदी सरकार ते उहदे करिंदे तुहाडे वर्गियां नूं अतवादी दसदे ने, ते फेरी मेरी फरियाद है परमेश्वर अगे, तुहाडे वर्गे अतवादी घर घर पैदा होने चाहीदे ने, जिन्हां दुनिया दे उत्ते जाके आ लॉकडाउन दे विच प्रधानमंत्री राहत फंड मंगी फिरदा है, मुख्यमंत्री राहत फंड मंगदा फिरदा है, बाकी कई गुरुद्वारियां दे प्रधान कणकां मंगण जांदे ने, पर सच देखियो इह गुरु नानक दी किसानी उदण वी लंगर लाई बैठी सी। जिथे असीं उहनां नूं दसणा चाहुंदे आ कि तू अपनी ताकत ते बड़ा माण करदा है, आ डांगां कृपाना इहनां कोले वी हैगीआं, पर अज साडी लड़ाई कृपाना दी नहीं, तेरे जबर दा मुकाबला सबर नाल करांगे। असी 125,000 नाल टक्कर के दसिया चमकौर दियां जंगां च, वार किवें करी दे ने, जबै बाण लग्यो तबै रोस जाग्यो, पंघाणी दी जंग विच वी दस दित्ता है असी जूझणा वी जाणदे हां। असी जबर दा मुकाबला सबर नाल तत्ती तवी ते बह के कीता, चांदनी चौक विच कीता, आ तेरियां डांगां साडे सबर नूं कित्थों तोड़ देणगीआं। ए सबर दा बन तेरे को टुटना नहीं, ए डांगा कृपाना इन्हां कोले भी हैगियां, पर इन्हां दा डरावा ना दई। ए ओ लोक ने
जेड़े विगड़े होए सान नू नथ पौनी जान दे ने एओ लोक ने नथ पौना जान दे ने एओ लोक ने अरली पन ते अलक ढगिया नू पंजाली च पा के वौना जान दे ने एओ लोक ने छड़ मारू मज्जा नू नूड़ के चोना जान दे ने तू इन्हां सामने की चीज है एते तेरा जे ए तेनू अज राज भाग ते बिठा सकदे ने ना ए तेनू ला भी सकदे अखीर विच जिथे सरकार दे कन खोलदा है उथे तुहानू भी एक बेनती करदा है कले कले गुरु नानक बन के जायो किसानी दे नाल नहीं मैं किसान हाँ प्यार इन्ना क करियो दूसरे पासे आपसी भाईचारक सांझ नू मजबूत रखियो वंडे ना जायो तुहानू वंडन वाले लोग बहुत आउणगे तीसरी गल गुरु रामदास ते गुरु अमरदास जी दे कोले अकबर आया कहिंदा जी मैं गुरु नानक दे घर तो खुश बड़ा है दसो मैं की सेवा कर सकदा है महाराज जी ने कहा सी सेवा जे तू करनी चाहुंदा है तां फिर आ किसानां दा मालिया माफ कर इन्हां ते टैक्स क्यों लाए होए जे तुहाडा गुरु तुहाडे मालिए माफ कराउंदा है तुहानू खूह लवा के देंदा है किसानी नू जिउंदा रखण लई बाबा बंदा सिंह जी बहादुर ओ सरकारां को जमीना खो के किसानां नू मालक बना के जांदे ने ते फिर अज गुरु सवारियो ए वी नाल तहैया कर लियो ए जमीना तां बचनियां जे भंगड़े पा के नहीं गतके सिख के घर दी शराब पी के नहीं अमृत छक के बाबे लभ के नहीं खुद बाबे बन के जमीना बचाईया जानिया ने जमीना बाबिया ने बचाईया ने होर किसे ने नहीं ए ध्यान च जरूर रख लिया जी बंदा सिंह जी बहादुर जिन्हां ने सानू जमीना दे मालक बनाया सिख सदभावना दल वालों गुरद्वारा अकाल बुंगा साहब वालों हाजरी लवाउंदिआं जिथे असी मोदी सरकार दे काले कानूनां दे खिलाफ आवाज दिंदे आ विरोध करदे आ उत्थे तुहाडे नाल मोढे नाल मोढा जोड़ के खड़े हैं 38 दिन तो पंथक होका लाई बैठे हैं तुसी पिछले 6 महीनों तो करीबन बैठे हो और ये दस दिओ सरकारां नू सानू 6 साल सानू जिंदगी लग जाए पर ये जिहड़ियां सरकारां नू असी चुनना जानते हैं ये भी दस देना सरकार नू कि ये जिहड़े लोग ने जे तुहानू हार पा के कुर्सियां ते बिठाउणा जानते ने ते जदों तुहाडे वर्गे लोग कुर्सी दी गल राज करन नू हक जमांदरू समझ लैन ते फर्जां दी गल भुल जान ए फिर लोक गलों फड़ के ला के उन्नू फर्ज चेते कराउणा वी जान दे ने एओ लोक ने इसलिए सरकारां वड्डियां नहीं तुसी वड्डे हो सुप्रीम कोर्ट वड्डे नहीं तुसी वड्डे हो क्योंकि तुहाडे हक्कां लई सरकारां ते सुप्रीम कोर्ट पैदा कीते गए ने ते जेड़े कानून मैं पहला सुन रहा सा किसान वीरां तों इन्हां कानूनां ते जदों केंद्र सरकार गल कर ही नहीं सकदी ते फिर इह बणाए क्यों गए इसलिए गल सहे दी नहीं ये गल पए दी है ये किसान वीरो आपां सारिआं ने मिल के रोकणी है गुरु नानक ने बाबर नू जाबर किया राजे पाप कमाम दे उल्टी वाड़ खेत को खाई ते भाई गुरदास कहिंदे ने कुत्ता राज बहालिया फिर चक्की चट्टै सप्पै दुध प्यालिया विहो मुखों सट्टै पत्थर पानी रखिए मन हठ ना घटै चोवा चंदन पर हरे खर खे पलटै अपन त्यों निंदक पर निंद हूं पर मूल ना हटे अपन हथी अपनी जड़ आप उपटे कुत्ते नू राज ते बिठा दियो पर ओ हलका होया वड़नू हटदा नहीं सप नू दुध पियाओ तां डंग मारनू नहीं हटदा खोते नू जिन्ना मर्जी चंदन ला दियो धूड़ च लेटना ओदी आदत है ते ए जरूर ध्यान मार लियो पी जेड़ा वार वार कुत्ता राज ते बैंदा केदी गलती ना बैंदा आओ सिख नीति ले आइए ते फिर अपने मुल तुसी जिनस सुटन नहीं जाओगे वेचण जाया करोगे ये बेनती करदा है जे किसान एक डॉक्टर अपनी फीस लै सकदा है एक कपड़े सीण वाला लै सकदा है एक होर कोई अपनी मार्केट की कीमत दस सकदा है एक किसान क्यों नहीं दस सकदा कि मेरा खर्च इन्ना ते मेरी जिनस इन्ने दी इसलिए आओ पौन गुरु पाणी पिता माता धरतम हत ये गुरु नानक साहब जी ने सानू सारी दात दिती है अज कले कले नानक बन के बाबर नू जाबर आखियो
गुरु अमरदास बन के किसानां दे हक्कां लई डटियो अपने स्वार्थ छड दियो, बाबा बंदा सिंह बहादुर बन के सरकार नूं दस दियो सानू बिठाउणे वी आउंदे ने सानू लाउणे वी आउंदे ने। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी। बहुत बहुत धन्यवाद। अज सरदार कमल जी सिंह मक्खण यूएसए जिन्हां ने स्टेज वास्ते इस किसान मोर्चे वास्ते 1,13,000 रुपए भेजे ने, उहदे लई मैं बेनती करूंगा साडे आल इंडिया किसान सभा के आगू बलबीर सिंह जाड़ला जी, बलदेव सिंह लताला जी, सुरजीत सिंह ढेर, जो ये सारे साथी ने आउणगे ते स्टेज लई जो 1,13,000 का जो चैक दे रहे ने आप पढ़ दिओ। चरणजीत सिंह दौलतपुर वो तुहाडे नाल एक मिनट लई गल करनगे। दिल्ली दे सांझे किसान मोर्चे विच डटे हुए किसान साथियों अते नौजवान वीरों, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी दे जिला शहीद भगत सिंह नगर तो बबर शहीदां दे नाम नाल जाने जांदे पिंड दौलतपुर दे